सर बात करें इसकी एक्स शोरूम प्राइस क्या रहने वाली है? इसकी है जी सर 14 लाख। 14 लाख एक्स शोरूम प्राइस इसकी रहने वाली है। और बात करें कहीं ना कहीं जो 70 एचपी के ट्रैक्टर होते हैं, 65 एचपी होते हैं, उनको सर जी टक्कर देने वाला है। बिल्कुल टक्कर देने वाला ट्रैक्टर है जी, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा, बड़े हर से इम्प्लीमेंट में चलने सर वाला। अभी जैसे 26 के अंदर कुछ अब बदलाव किए हैं कंपनी ने इसके अंदर? 26 के अंदर अभी नए आ रहे हैं, उसके अंदर किया है, मीटर वगैरह का भी है, डैशबोर्ड का वो है, कुछ बदलाव है सर। और उसके बाद इसमें पैरेलल गैलरी आती है। अच्छा, वो क्या चीज़ रहती है? इसके अंदर ये क्या, एक समय पर एक साथ ये तीनों पंपों को एक साथ कूलेंट जैसे देता है।